पापा पापा वो देखो। अरे लगता है ये कई दिनों से भूखा है। चलो इसे घर ले चलते हैं। ये ले दूध पी ले। आज से तेरा नाम प्लूटो है। माँ मैं स्कूल जा रही हूँ। बेटा ये भी तुम्हारे साथ चलना चाहता है। ठीक है तू भी आ जा। ए, कुचल डालो रे इनको। अरे प्रीति तुम्हारी मुन्नी का एक्सीडेंट हो गया है। क्या? अरे वो देखो। आई एम सॉरी, प्लूटो अब चल फिर नहीं सकता। पापा प्लूटो दूध भी नहीं पी रहा। चलो ना हम सभी बागेश्वर धाम चलते हैं। ठीक है हम आज ही चलते हैं। ये लो जादुई बिस्कुट, प्लूटो को खिला देना। पापा पापा प्लूटो को क्या हुआ? बेटा अब प्लूटो इस